मतलब ऐसा चम्मच होगा तो एक चम्मच, चम्मच कैसा मतलब ऐसे फुल फिल करके देंगे या ऐसे ऐसे करते मारेगा, थोड़ा फूल भी नहीं है थोड़ा। तो 50 पेयर्स लव बर्ड्स का ऊपर दादा साल में 4,50,000 4,50,000 अर्न करते हैं। आपका सामने ही बैठा है लव बर्ड के तो साथ मेरा रहेगा, बजिस तो रहेगा, बजिस मेरा रहेगा। मैं उसका साइड में कुछ कर सकता साइड में आप लव बर्ड करेंगे। रोजी ग्रुप का करेंगे 50 पेयर का ऊपर तो 10 से 15,000 होगा। लेकिन आपके पास महंगा महंगा लव बर्ड है इसलिए अर्निंग थोड़ा ज्यादा होता है। अच्छा ভিতরে हाँ আসो भाई आप हाँ मैं ठीक हूँ, ठीक है ना। ओ ये तो बहुत सारा भाई पैरेट शायद जुल्फिकर भाई का वहाँ आप लोग गए थे। ओ अच्छा अच्छा, तो कितना मतलब कितना पेयर है? 50 पेयर। प्लीज बैठिए दादा, प्लीज बैठिए। तो हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं दीपंकर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पैरॉट दीपंकर, और मैं वेलकम करता हूं आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल पैरॉट दीपंकर में बहुत बहुत स्वागत। और आज तो जुल्फिकर भाई खुद मेरा फार्म में आए हैं, बर्ड फार्म में। सब बोला दीपंकर भाई का थोड़ा काम देखेगा। अच्छा अच्छा, दीपंकर भाई से भी थोड़ा बात कर लेगा, मिल लेगा, इसलिए मैं साथ में लेके आया। ठीक है, अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा। मैं तो हमेशा जाता हूँ जुल्फिकर भाई का फार्म विजिट करने के लिए, और आज जुल्फिकर भाई खुद आए हैं मेरे फार्म में। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि जुल्फिकर भाई बहुत ही बिजी रहता है। मतलब जितना बार बोलता हूँ कि आ जाओ, आता ही नहीं रहता है। ये तो गलत बोला। सबसे पहले आप रहता है ना। तो सबसे पहले बताइए दादा, अभी क्या चल रहा है प्राइस? क्योंकि बजीज को लेके बहुत दिन से कोई वीडियो वगैरह नहीं बनाया, आपका वहाँ जा नहीं पाया, बिजी हो गया ना। बताइए जुल्फिकर भाई, ये अभी आप क्या कितना करके 3 से 10 रुपये प्याज चल रहा है। आप यहाँ ये तभी जाके वीडियो अच्छा पड़ेगा, दादा थोड़ा हट के बैठिए। ओ अरे ग्रेट, ये मतलब अभी अभी जुल्फिकर भाई मैंने जब आपका वहाँ से वेजिस पैरेट परचेज करके लेके आया था, जब लेके आया था तभी अंडा देखने को मिला था, और ये दादा लोग भी अभी अभी लेके आए और ये अंडा लेकर दिया। मालूम है भाई साहब, हाँ क्या वो जो बच्चा जब रहते कोई देखो 3 महीना 3.5 महीना जो अच्छा हेल्दी वाला है, हाँ 3 महीना उम्र जब हो जाता है ना, वो भी अंडा दे सकता है। इन सब का एज अभी कितना है दादा? कोई देखो 2 महीना 5 दिन, कोई देखो 2.5 महीना, कोई पौने 3 महीना, ऐसा हो। अच्छा ऐसा एज का, तो टोटल 50 पेयर। जी 50 पेयर इंटू अभी प्राइस कितना कर दादा आप लोग? 300, मतलब 15,500। अब आ ही गए तो थोड़ा टिप शेयर कर दीजिए। ये जो इतना गर्मी है, इस गर्मी में थोड़ा सारे व्यूअर्स को बता दीजिए कि क्या क्या करना सही रहता है, गर्मी में- बीमार हो या ना हो। गर्मी में सब कुछ सही रहेगा, खाली जो मेरा जो विटामिन है ना, हाँ वो बिल्कुल थोड़ा सा 15 दिन में एक बार बहुत कम करके देने का। ठीक है, जो मात्रा देता था हम लोग, अच्छा जो डोज देता था उससे भी बहुत कम है, लेकिन विटामिन भाई आप और थोड़ा ये तभी जाके विटामिन मतलब अच्छा ज्यादा देने से क्या होता है, कुछ पर्सन जल्दी आ जाता है अच्छा विटामिन। अच्छा इसलिए अभी गर्मी में सब कुछ सही रहेगा। हाँ। और ब्लैक सी तो सनफ्लावर दाना, वो तो ब्लैक सी तो नहीं देने का, सनफ्लावर दाना कभी कभी देने का। और क्या है, इलेक्ट्रॉन जो पाउडर है ना, हाँ हाँ जो गर्मी में पीता है, हम लोग जो पीता है उसको भी पिलाने का, बस। और दूसरा कुछ नहीं। आपने जैसे बताया कि मल्टीविटामिन जो भाई मिनरल होता है वो आप बिल्कुल भी मत दीजिएगा तो सही है जी। लेकिन 15 दिन में अगर देंगे तो थोड़ा सा क्योंकि बहुत हीट नहीं, पूरा बंद करने से सही नहीं रहेगा, थोड़ा थोड़ा देने का। हाँ। तो ठंडी था, अच्छा। उस टाइम जैसा देता था उससे अभी बहुत गर्मी बढ़ गई है। ठीक है, इसलिए अच्छा। थोड़ा कम कर देना चाहिए। अच्छा, मतलब विटामिन गर्मी होता है। ठीक है, जब तक ये पूरा गर्मी खत्म नहीं हो जाता तब तक ऐसे हाँ, ही ऐसे चलेगा। मतलब कंटिन्यू करते रहेंगे। और गर्मी में एक काम करने का, वो हफ्ता में 10 दिन अंदर 10 दिन बाद एक बार इसको नहाने का। अच्छा कैसे नहलाएंगे? नहाने के लिए पानी प्रोवाइड कर देंगे तो खुद लोग नहाएंगे या मतलब स्प्रे करके देखो खुद लोग नहलाना पड़ता है? नहीं, खुद नहाने के लिए पानी डाल देगा तो देखो कोई नहाएगा कोई नहीं नहाएगा। अच्छा और क्या है, वो जो स्प्रे मशीन मिलता है ना, हाँ हाँ जो स्प्रे करता है, हाँ, उसमें पानी डाल के ऐसा हर दिन करना है या नहीं, हफ्ता में एक बार। अगर कोई हफ्ते में 2 या 3 बार कर रहा है कोई तो मुश्किल नहीं है, गर्मी है अभी बहुत, वो कर सकता है, कर कोई सकता इशू है। नहीं। जो पानी से हम लोग ये सारे बार्स को नहलाएंगे जी। उसके साथ कुछ मिक्स करना हाँ, पड़ेगा। ऐसा सुनिए ना, वो आधा 1 लीटर पानी में हाँ 2 ml या 3 ml डेटोल दे देता है हम लोग। डेटोल और और कुछ नहीं। सिर्फ वही। सिर्फ। और दादा बताइए,
गर्मी का सीजन में ब्रीड लेना सही है या नहीं? देखो- बहुत लोगों का बहुत टाइप का मतलब ओपिनियन है। कुछ लोग कहते हैं कि ब्रीडिंग चालू रखो, कुछ लोग कहते हैं बंद कर दो। हाँ। सही क्या है? देखो, जो बोल रहा है जो बंद करने के लिए वो भी सही है, और मैं जो बोल रहा है मैं ले रहा है, मैं रेस्ट नहीं देता है, क्यों? मेरे लिए भी सही है। क्यों मैं बोल रहा है, जो जिसका 10 पेयर है, हाँ। उसका कम है, हाँ। वो मटकी का जो जो हंडी है ना वो खोल लेगा, तो उसके लिए सही है। 2 महीना खोल के इसको भी थोड़ा, क्योंकि 700 शरीर अच्छा हो पेयर का, जाए। हाँ, 700 पेयर का 700 मटकी पेयर का खोलना, मटकी में जब खुलेगा, हाँ। कितना मेरा बच्चा, हाँ। कितना अंडा मेरा खराब हो जाएगा। ठीक है, प्रॉब्लम होगा। मैं जो 2 और- महीना रेस्ट देके जो फायदा मेरे को मिलेगा, उससे ज्यादा नुकसान मेरा हो जाएगा। हाँ, और इसलिए मैं नहीं और खोलता। दादा उसके साथ मेरा और एक जो ओपिनियन है, देखिए जिनका बजीज ब्रीडिंग का सेटअप छत का ऊपर है जी, जहाँ हीट बहुत ज्यादा होता है, वहाँ वो लोग रेस्ट देंगे तो सही है। लेकिन जिनका सेटअप बिल्कुल छाव किसी जगह में है, ग्राउंड फ्लोर में जी, है, जी, उतना ज्यादा गर्मी मतलब आता नहीं इन पर, या अच्छे हवा का गुजर होता है हाँ। केज का अंदर, फार्म का अंदर, हाँ, तो रेस्ट वो देने लोग का जरूरत नहीं है। वो लोग ले सकते हैं। ले सकते हैं। दादा और एक चीज बताइए, इस गर्मी का मौसम में बार्ड्स को जो पीने का हम लोग पानी देते हैं, उसके साथ ORS या इलेक्ट्रोल पाउडर जी। क्या मिक्स करके आप देते हैं? हाँ, देता है ना, इलेक्ट्रॉल पाउडर भी देता है, ऑरेंज भी देता है। गर्मी का मौसम में जी, देना, जी। ये क्या हर दिन देते हैं या हफ्ते में? नहीं, हफ्ते में ये 2 बार। 2 बार, 1 बार ऐसे करके देते जी। हैं। और प्लीज सारे व्यूअर्स को रेशियो बता दीजिए, कितना लीटर पानी के साथ कितना ORS ORS? पानी के साथ, हाँ, एक चाय चम्मच का 2 चम्मच दे दी। 1 लीटर पानी के साथ चाय चम्मच का 2 हाँ, चम्मच। 4 चम्मच का 2 दो चम्मच ORS भी हो सकता है और इलेक्ट्रोल भी हो सकता है। 2 चम्मच मतलब बड़ा वाला चम्मच? नहीं, छोटा वाला चाय, जो छोटा वाला चम्मच है ना, वही छोटा वाला। छोटा वाला मतलब नहीं, ये थोड़ा बड़ा हो गया, ठीक है। इससे भी एक छोटा चम्मच मिलता है, वो अच्छा। चाय जो चाय का साथ यूज करता है, ठीक है। ओ, चाय का इससे लस्सी। थोड़ा छोटा। हाँ, तो ये चम्मच में होगा तो अरे एक हमको चम्मच दे ही देने तो का, समझ ठीक है? में ठीक से नहीं आ रहा है, तो सारे व्यूअर्स को कैसे आएंगे, ठीक है, इसलिए ठीक है। लेके आया। तो मतलब आप इसका लोग एक देख चम्मच लीजिए। देने का। अच्छा, इसका 1 हाँ, चम्मच। हाँ, ये थोड़ा बड़ा साइज है, मतलब इसलिए एक ऐसा देने का। चम्मच होगा तो 1 चम्मच। जी। चम्मच कैसा, मतलब ऐसे फुल फिल करके देंगे या ऐसे ऐसे करके? करते मारेगा, थोड़ा फूल भी नहीं है, थोड़ा मतलब ऐसे एक रेशियो में आपको जी, जी। देना है। ठीक है, तो बहुत अच्छा नॉलेज मिला। और आपके पास बजीज बार्स है या कोई भी बार्स है, तो मैं भी कहूँगा कि हफ्ते में 1, 2 या 3 दिन आप ORS या इलेक्ट्रोल मिला के दे सकते हैं। ज़्यादा करके अगर आपका सेटअप छत का ऊपर लगा हुआ है तो आपको ORS या इलेक्ट्रोल पाउडर मिक्स करके देना चाहिए। तो ये जो बार्ड्स आप लोगों ने चूज करके लिया है, मतलब वीडियोस में देख के तो आप लोग इंस्पायर हुआ है कि जुल्फिकर भाई का यहाँ से बार्ड्स लेंगे, और आने के बाद जो बार्ड्स देखा और यहाँ से लिया, आप सेटिस्फाइड है कि हाँ, मैं हम लोग पसंद जो करते सोच के आए थे वहाँ से उसी हिसाब से आपको बार्ड्स मिला? हाँ, वो उसी से मिला और पसंद करके लिया हम लोग। और पसंद करके, मतलब आपने जो बोला जुल्फिकर भाई उसी हिसाब से पकड़ के लिया है। हाँ, नासिम भाई जयनगर से आए हैं, ये आप भी बर्ड लवर्स हैं, आपके घर में कोई बर्ड्स है? लाभ बर्ड है। कितना पेयर दादा? 50 पेयर। दादा हमको थोड़ा एक आइडिया दे दीजिए, बहुत सारा व्यूअर्स का ये इंक्वायरी रहते हैं कि लव बर्ड ब्रीडिंग करा के कितना अर्निंग हो सकता है। पहले आप बताइए, साल में कितना बार ब्रीड करता है? 3 बार। ठीक, एक बार में कितना करके चिक्स आपको मिलता है? 100-150 मत पे 100? अच्छा, तो एक क्लास में आप सेल करके कितना पैसा वहां से आप अर्न करते हैं दादा? 1.5 लाख। 1.5 लाख एक क्लास, मतलब 1,60,000 1,50,000 करके चलिए, मान के चलिए 1,50,000 1,50,000 इंटू 3 टाइम्स, साल में 3 बार, तो 4,50,000। तो 50 पेयर 50 पेयर्स लव बर्ड्स का ऊपर दादा साल में 4,50,000 4,50,000 अर्न करते हैं। आपका सामने ही बैठा है। दादा थोड़ा एक्सपीरियंस बताइए कि अगर कोई स्टार्ट कर रहा है बर्ड्स ब्रीडिंग और ये उसका फर्स्ट टाइम है, वो बजीज पे जाए या लव बर्ड पे जाइए, आप अपना एक्सपीरियंस, आप अगर हो सके तो अगर आप कंफर्टेबल है बेंगोली के साथ तो बेंगोली में भी आप बोल सकते हैं। না আমি মানে হচ্ছে আপনার বুদ্ধিটা দিয়ে হাত সেট করা উচিত। अच्छा, হ্যাঁ, আর না হলে লাভবার্ড যদি করা হয় রোজি গ্রুপের লাভবার্ড করা উচিত, রোজি বা ফিশার, অনলি ফর প্লেন ফিশার। ओनली प्लेन হ্যাঁ, फिशर। মিউটেশন বার্ড কিছু করা উচিত নয়, মানে First যেমন time। হ্যাঁ হালকা কালারের পাখি যেগুলো হ্যাঁ। লুটিনো হোক বা অ্যালবিনো মাক্স হোক, अच्छा, বা লুটিনো ফিশারের স্প্রিড হোক, এই ধরনের পাখি না করাই ভালো। दादा का जो बोलना है कि अगर आप एकदम बिल्कुल फास्ट स्टार्ट करने के लिए जा रहे हैं
तो आप बजिस कर सकते हैं। अगर थोड़ा ज्यादा इन्वेस्टमेंट कोई कर सकता है तो वो लाभबर्ड करना सही रहेगा। রোজি এই ধরনের तो दादा आपने जैसे बताया कि साल में 4.5 लाख, थोड़ा ज्यादा भी हो सकता है, सबसे कम पकड़ेंगे तो 4.5 लाख, मतलब मंथली आपका 37 से 40,000 तक। तो 50 पेयर लाभबर्ड का ऊपर 37 से 40,000 तक दादा हर महीना अर्निंग करते हैं। दादा आप बताइए, ये जो आपने कैलकुलेशन बताया कि हर महीने 40,000, 37 टू 40,000 आप अर्न करते हैं, आपके पास ये जो 50 पेयर है किस ग्रुप का है? मेरे पास एल्बिनो मार्क्स है, लुटिनो फिशर है, वायलेट है, हाँ, कोबाल्ट है। सब कॉस्टली बर्ड है, Costly bird। कॉस्टली। समझिए कि अगर रोजी ग्रुप का कोई करेगा 50 पेयर तो कितना हो सकता है? রোজি গ্রুপে যদি 50 টাকা মনে করুন, এখন 800 টাকা হয়তো বাচ্চার জোড়া আছে, সেই হিসাবে ধরলে মোটামুটি ওই 10-15 হাজার। 15,000। अगर आप रोजी ग्रुप का करेंगे 50 पेयर का ऊपर तो 10 से 15,000 होगा। लेकिन आपके पास महंगा महंगा लाभ बार्ड है, इसलिए अर्निंग थोड़ा ज्यादा होता है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को जुल्फिकर भाई और दादा से काफी अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला है। तो अगर आपको ऐसे लग रहा है कि इस वीडियो से आपका थोड़ा बहुत हेल्प हुआ तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने जो सारे फ्रेंड्स हैं उन लोगों में शेयर भी कर दीजिएगा। और आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद देखिएगा उसका बगल में बेल आइकन भी अपेयर हो जाएगा, आप वहाँ भी दबा दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट टाइम जब यूट्यूब में मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन भी डायरेक्टली आपका मोबाइल या कंप्यूटर तक पहुँच जाएगा। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यही खत्म होता है, फिर मिलेंगे किसी नया वीडियो नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।